अगर ये काम इंडिया में हुआ होता तो अभी तक तो अमिताभ बच्चन बर्बाद हो चुके होते। देखो हुआ क्या, यूके में एक शो चल रहा था कौन बनेगा करोड़पति जैसा। तो एक कंटेस्टेंट आता है चार्ल्स इंग्राम नाम का, साथ में इनकी बीवी और एक दोस्त भी इनका रहता है। और जब गेम स्टार्ट होता है और होस्ट ऑप्शन को पढ़ता है तो चार्ल्स जानबूझ के उल्टा सुल्टा जवाब देता है और होस्ट को कंफ्यूज करता है। और जब वो गलत आंसर को पढ़ता था तो ऑडियंस में एकदम सन्नाटा रहता था, और जैसे ही सही आंसर को पढ़ता तभी खांसने की आवाज आती। मतलब प्लान पूरा एकदम यही था कि खांसने का मतलब था सही जवाब, चुप रहने का मतलब था गलत जवाब। और ऐसे ही करके ये करोड़ों रुपए जीत रहे थे। और जब शो वालों को शक हुआ तो इन्होंने एनालाइज किया ये खांसी के मदद से चीट कर रहे हैं। बाद में प्राइस भी कैंसिल हुआ, जुर्माना भी लगा और जेल अलग से गए। मतलब दुनिया में कुछ भी हो।